दोस्तों ट्रैक्टर को तो आप लोग जानते हैं कितना ज्यादा पावरफुल होता है, बड़ी से बड़ी चीजों को खींच लेता है, जो कि इन्हीं कामों के लिए बनाया भी जाता है। लेकिन दोस्तों इंडिया की सबसे ज्यादा पॉपुलर ऑफ रोडिंग एसयूवी जो कि थार का मुकाबला अगर ट्रैक्टर से करा दिया जाए तो कौन जीतेगा। लेकिन दोस्तों वीडियो सुनने से पहले कृपया करके सब्सक्राइब बटन को वाइट कर दीजिए। चलिए देखते हैं। दोस्तों जैसे की आप लोग देख रहे हैं थार 4x4 में रहेगी और ट्रैक्टर है 4x2। चलिए स्टार्ट करते हैं। भाई काट लेगा जबरदस्त। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख ही रहे हैं ट्रैक्टर और थार काफी ज्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन अंत में ट्रैक्टर जीत गया। चलिए चलते हैं सेकंड राउंड की ओर। यह राउंड होगा मिट्टी में। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख ही रहे हैं दोनों ही काफी ज्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, कोई किसी को नहीं खींच पा रहा है।